दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि ताजमहल के ऊपर से हवाई जहाज को उड़ाना मना है? अगर आप नहीं जानते हैं तो चलिए इसके बारे में जानते हैं। दोस्तों, ताजमहल 7 अजूबों में से एक है जिसकी खूबसूरती बयां नहीं की जा सकती। ताजमहल को देखने के लिए देश विदेश से लाखों पर्यटक आते हैं और इसकी खूबसूरती का दीदार करते हैं। सरकार ने इसकी खूबसूरती को बरकरार रखने के लिए एक अधिनियम पारित किया। सन 2006 में सरकार ने ताजमहल को नो फ्लाई जोन में रखा। नो फ्लाई जोन का मतलब होता है कि ऐसा देश या ऐसा कोई स्थान जिसके ऊपर से हवाई जहाज नहीं उड़ सकता है, उस क्षेत्र को नो फ्लाई जोन कहा जाता है। ऐसा सरकार ने ताजमहल की खूबसूरती व सुरक्षा के लिए किया है। क्या आपको इससे पहले इस फैक्ट के बारे में पता था? कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और ऐसे ही अमेजिंग वीडियो के लिए चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करते रहें। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।